रखे चंडनी आए साले आउंदी गाणियां दी पंडनी रब सुख रखे किसे दे डिपेंड नहीं आओ चर्चे च नाम जिवें ट्रेंड पैरी रखे करके गोडे ते बैंड नहीं चक्कने लगे ना पट्टू लाउंदा बिंद नहीं पहिलियां में पेन है, कहीं नॉट बना हुआ है तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं। एंड लास्ट में हम कपिंग थेरेपी का यूज़ करेंगे टू इंक्रीज़ द ब्लड सर्कुलेशन।